आज भी आज लाइव में धीरे धीरे एक दो थोड़ा 15-20 मिनट बातें करते हैं लाइव में। तो मैं ये पूछ रहा था आज कि चलो कोई मिल जाए आज वीडियो बनाने वाला, कोई भी ऐड हो तो उसमें बात करूँगा कि यार वॉइस ओवर में वीडियो ज़्यादा अच्छा है, जहाँ फिर जो है साउंड इफ़ेक्ट हम यूट्यूब से सेलेक्ट करते हैं उसमें ज़्यादा ठीक है। तो मुझे बताया ना, फिर मैं अपने आप को उसी में सुधारना शुरू करूँगा। वॉइस ओवर भी करके देखा, लेकिन वॉइस ओवर में जो वीडियो है थोड़ा इतना वायरल नहीं जा रहा ना उसमें। अगर साउंड इफ़ेक्ट लगा रहा हूँ तो उसमें वायरल जा रहा। उसमें मैं ज़्यादा कुछ चेंज नहीं कर रहा, लेकिन हैशटैग को मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ। हैशटैग भी सेम ही है, कोई ज़्यादा चेंज नहीं कर रहा हूँ। बाकी आप बताओ है ना। एक आ गया, एक बार हाई कमेंट कर दो ना जो भी लाइव में आ रहा है, ताकि मुझे पता लग जाए कौन कौन है। अगर कोई कंटेंट क्रिएटर है तो वो भी एक बार मुझे है ना हेलो सेंड करे। कंटेंट क्रिएटर है जो भी, मेरे को हेलो सेंड करें। वो भी शॉर्ट को ज़रूर लाइक करके जाए, है ना। आ जाओ लाइव में आ जाओ, है ना।